तो गाइस कैसे हैं आप लोग, आशा करते हो सभी ठीक होंगे। मैंने लास्ट वीडियो पे मैं एक्सप्लेन किया था ये जो मेरे पास एक कनेक्टर है, ठीक है, आईफोन से 3.5 mm का कनेक्टर, और इस कनेक्टर के फीचर्स के बारे में। तो लास्ट वीडियो पे मैंने इसको अनबॉक्सिंग किया था और इसका फीचर्स मैंने बताया था, ठीक है। पर मैंने एक दिन एक्सपीरियंस करने के बाद, एक दिन यूज करने के बाद मुझे पता चला कि ये जो चीजें है इसको अभी खोल के मैं बताता हूँ। तो गाइस ये जो अडेप्टर है मैं जिस काम के लिए खरीदा था कि मेरा वीडियो शूट करने में मेरा माइक में यहाँ पे फिट कर दूंगा और इसके थ्रू मेरा ऑडियो रिकॉर्डिंग होगा। पर मैं देखा कि ये जो चीज़ है, पहले तो ये डुप्लीकेट है, आईफोन का कोई भी चीज़ है 200-300 में मिलता नहीं है। मैं एक खरीदा था 275 रुपीज से, ठीक है। तो ये डुप्लीकेट वाला था। मैं सोचा कि चल जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। तो बाद में मुझे पता चलता है कि इसमें माइक्रोफोन सपोर्ट नहीं करता है, इसके थ्रू आप ऑडियो रिकॉर्डिंग कर नहीं सकते। वीडियो रिकॉर्डिंग मतलब वीडियो पे जो ऑडियो आता है वो सब रिकॉर्डिंग आप नहीं कर सकते हैं। तो अब ये मेरा कोई काम का नहीं रहा। इस तो गाइस ये जो डुप्लीकेट वाला एडाप्टर है इसका यूज अगर करे तो ऐसा मतलब यहाँ पे फिट करके यहाँ पे लगा के सिर्फ गाना ही सुन सकते हो, ठीक है। गाना सुनने के लिए ठीक है, ऐसा मैं गाना सुन सकता हूँ, पर मुझे गाना सुनने के लिए ये नहीं खरीदना था। मेरा काम था कि मैं इसको वीडियो शूट करता हूँ तो उसका ऑडियो रिकॉर्डिंग करूँ, और मतलब ब्लॉगिंग करता हूँ तो उसका ऑडियो, मोटर ब्लॉगिंग करता हूँ तो उसका ऑडियो रिकॉर्डिंग हो जाए। इसके थ्रू मैं अच्छा सा एक माइक लगा लूंगा। पर बाद में मुझे पता चलता है कि ये जो एडाप्टर है इसके थ्रू सिर्फ आप गाना ही सुन सकते हो और कोई काम नहीं कर सकते हो। इसका जो ओरिजिनल वर्जन है, ठीक है, ओरिजिनल जो आईफोन ब्रांडिंग ओरिजिनल वाला है उसका कॉस्ट आएगा 700-800 ऐसा कुछ कॉस्ट है। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और ये डुप्लीकेट वाला जो है इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर किसी को चाहिए तो आप वहां से ले सकते हो, देख सकते हो। ये डुप्लीकेट वाला का काम मैं बता देता हूँ कि डुप्लीकेट वाला से आप सिर्फ गाना सुन सकते हो, और गाइस ओरिजिनल वाला जो है उससे आप गाना भी सुन सकेंगे और ऑडियो रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। माइक्रोफोन सपोर्ट भी करता है उसमें, ठीक है। तो गाइस ये जो अडेप्टर है इसको मैं अभी रिटर्न कर दूंगा। रिटर्न करके मैं ओरिजिनल वाला ऑर्डर करके ले लूंगा, क्योंकि मुझे ये गाना सुनने के लिए मुझे नहीं चाहिए। गाना सुनने के लिए मेरे पास मतलब सफिशिएंट चीजें है, उससे मैं गाना सुन सकता हूँ, और इस चीजों का कोई जरूरत नहीं है। मुझे चाहिए ऑडियो रिकॉर्डिंग करने वाला, तो ओरिजिनल वाला का भी लिंक मैंने दे दूंगा। मुझे अभी रिसर्च करके मुझे पता चला ओरिजिनल वाला का काम क्या है, डुप्लीकेट वाला का काम क्या है, और मेरा एक्सपीरियंस भी हुआ डुप्लीकेट वाले के साथ। तो अभी इसको मैं रिटर्न करने वाला हूँ। तो गाइस मैं आप लोगों को यही बताना चाहूंगा कि अगर कोई आईफोन यूजर्स है, आईफोन यूज करते हो, अगर तुम लोग कोई भी मतलब ऑर्डर करना चाहते हो, देखो अगर तुम लोग गाना सुनने के लिए ऑर्डर करना चाहते हो तो ये कर लो, ठीक है। ये इससे काम चल जाएगा, 200 के आसपास कॉस्ट पड़ेगा, ठीक है। अगर तुमको माइक्रोफोन सपोर्ट वाला चाहिए कि ऑडियो भी रिकॉर्डिंग हो, वीडियो बनाने का भी काम में आए, तो इससे काम नहीं चलेगा, इसको फेंकना पड़ेगा, ठीक है। उसके लिए आपको ओरिजिनल वाला ही खरीदना पड़ेगा।